A very good evening to all of you. Respected Acharya sir, who had spotted me and invited me and given me an opportunity, all the office bearers of FTCCI, the members who have taken out time and come here to listen to me, other participants and who have joined, a very good evening to all of you. So before I start the topic, मैंने सोचा थोड़ा सा सर ने बोला कि थोड़ा हिंदी में रखना है इसको तो माय फर्स्ट थॉट्स वेर कि आई थॉट आई एम इन हैदराबाद ఇక్కడ తెలుగు వారు ఉంటారు కదా తెలుగులో మాట్లాడాలి కదా అయినా నేను సో అట్లీస్ట్ 2 మినిట్స్ ఐ థాట్ ఐ షుడ్ స్పీక్ ఇన్ తెలుగు బికాజ్ ఐ వాస్ బ్రాట్ అప్ ఇన్ హైదరాబాద్ నేను తెలుగు నేర్చుకున్నాను నాట్ బికాజ్ ఐ వాస్ బ్రాట్ అప్ ఇన్ హైదరాబాద్ ఫర్ 11 ఇయర్స్ నేను తెలుగు నేర్చుకున్నాను బికాజ్ మై మదర్ వాస్ బ్రాట్ అప్ ఇన్ రాజమండ్రి ఫర్ 26 ఇయర్స్ ఎస్ మా తాతగారు సెంట్రల్ టొబాకో రీసెర్చ్ ఇన్స్టిట్యూట్ లో సైంటిస్ట్ గా పనిచేసేవారు సో మై మదర్ వాజ్ ఎంటైర్లీ బ్రాట్ అప్ ఇన్ రాజమండ్రి తెలుగు మీడియం లో చదువుకున్నారు తర్వాత కెమిస్ట్రీ లెక్చరర్ గా అక్కడ షాడీ స్కూల్లో కాలేజ్ ఉండేది అక్కడ షీ యూస్ టు వర్క్ అండ్ ఐ హావ్ సీన్ హర్ కెమిస్ట్రీ లెక్చర్ నోట్స్ ఇన్ తెలుగు సో యునో వెన్ ఐ గాట్ మ్యారీడ్ मेरे हस्बैंड का यूज टू टेल माय हस्बैंड मैं जब माँ के पेट में थी मेरे को चार लैंग्वेजेस आते थे तो दैट वाज तमिल तमिल बिकॉज इट्स माय मदर टंग तेलुगु बिकॉज इट्स माय मदर्स टंग आई यूज टू से तमिल इज माय फादर टंग बिकॉज भारती आर सुब्रमण्य भारती सेड तमिलनाडु इज हिज फादर लैंड सो आई ऑलवेज कंसिडर्ड तमिलनाडु टू बी माय फादर लैंड एंड तेलुगु टू मी माय मदर्स टंग సో తెలుగులో అట్లీస్ట్ ఒక నిమిషమైనా మాట్లాడాలనుకున్నాను సో థ్యాంక్ యూ ఫర్ గివింగ్ మీ దట్ ఆపర్చునిటీ ఆఫ్టర్ లాంగ్ టైమ్ ఇంకా ఎక్కువ మాట్లాడొచ్చా సార్ బట్ ఫుల్ టాక్ తెలుగులో ఇచ్చేటట్టు అంతా నాకు దట్ విల్ బికమ్ మోర్ ఛాలెంజింగ్ సో దిస్ ఇస్ కైండ్ ఆఫ్ దిస్ థింగ్ అండ్ ఇంకో ఏంటంటే రీసెంట్లీ ఐ హ్యాడ్ అన్ ఆపర్చునిటీ టు విజిట్ అయోధ్య అండ్ దట్ వాజ్ మై మోస్ట్ ఛాలెంజింగ్ టాక్ why because generally I speak it's my passion to take classes my academy lo I take classes my ATI lo so it's usually on my domain subjects like land acquisition elections food security these are the departments where I've worked so that some kind of domain knowledge we get but to speak on something which is outside your domain is a very challenging thing so then I thought that was a very challenging assignment but then the next assignment was more than challenging I think this is the biggest challenge I've faced so far because at least prashasan mein ramayan jis pe maine ayodhya mein last month bola tha at least prashasan to mera fir bhi domain hai trade and commerce is not my domain at all so I have made an honest sincere attempt to organize my thoughts read up and make a presentation so I hope you know there will be some takeaways at the end of say around 25-30 minutes when I finally end my talk so I will start my presentation now why isn't this working ikkada remote etu vaipu chupiste work chesa ha yeah so maine apne presentation ko teen bhagon mein baanta hai The first part is we take a look at the references to trade and commerce in various scriptures, Ramayana included, of course. The second part is how the worldview means I'm not saying ki pure vishwa ka view. Worldview in sociology is how the society looks at trade and commerce, how this worldview has evolved over a period of time. And the final part would be the last part of the session would be on what kind of lessons we can learn and apply the traditional knowledge in our present system. So let's get started. I think maybe I should come a bit forward. Okay. I might be blocking views. Okay. Yeah. Thanks. So हमारे जो ट्रेडिशन है हम उसमें हमेशा प्रॉस्पेरिटी को एक बहुत अहमियत हमने दिया है गॉडेस एज ए सिंबल ऑफ प्रॉस्पेरिटी सो अगर हम कहेंगे प्रॉस्पेरिटी तो आपके दिमाग में आएगा लक्ष्मी अगर हम अपने देवी देवताओं से एक मिनिस्ट्री कॉन्स्टिट्यूट करेंगे वी डिसाइड द फाइनेंस मिनिस्ट्री वुड ऑटोमेटिकली गो टू गॉडेस लक्ष्मी बिकॉज शी इज कंसिडर्ड टू बी दी
सिंबल ऑफ प्रॉस्पेरिटी। तो ये जो मैंने श्लोक निकाला है वो लक्ष्मी या श्री सुक्तम या लक्ष्मी अष्टकम से नहीं है, इट इज फ्रॉम दुर्गा सप्तशती या दुर्गा कवच, जहां पे सारी शक्तियों का एक छोटा एक एक पंक्ति में वर्णन किया गया। तो लक्ष्मी का वर्णन ऐसा किया गया कि लक्ष्मी पद्मासना देवी पद्महस्ता हरिप्रिया। ओके, सो लक्ष्मी के लिए हम जब लक्ष्मी अष्टकम पढ़ते हैं तो उसमें एक फल श्रुति आता है, जो ये अष्टकम पाठ करता है उसका होता है धन धान्य समन्वित, उसको धन और उसके घर में धन और धान्य की वर्षा होती है। सो गॉडेस हैज बीन यू नो अ सिंबल ऑफ प्रॉस्पेरिटी। मैंने और दो पंक्तियां निकाली, दोनों और पंक्तियां अलग अलग सोर्सेस से हैं। पहली पंक्ति है, ये भी एक फलश्रुति है, जब भी हम कोई सहस्रनामम द्वादशनामम कुछ भी श्लोक पढ़ते हैं अंत में देखिए आपको मिलेगा फलश्रुति। अगर आपने ये श्लोक पढ़ा तो आपको क्या फल मिलेगा, लक्ष्मी चांचल्य रहिता सदा तिष्ठति तद्गृहे, मतलब बिना किसी चांचल्य के लक्ष्मी हमेशा आपके घर में रहेंगी, कौन सा श्लोक पढ़ने से, ललिता सहस्रनामम। ओके, नेक्स्ट देखिए, सर्व संपद करे शुभे, ये कौन सा श्लोक हो सकता है, ये निकाला गया है काली कवच से। इंटरेस्टिंग, काली कवच हम पढ़ते हैं कि शत्रु का विनाश करने के लिए या शत्रु से रक्षा के लिए हम काली मां से कवच काली कवच पढ़ते हैं। वैसे दुर्गा कवच जो है उसमें शत्रु का विनाश भी लिखा हुआ है, उसके अलावा आपके शरीर को भी वो अंदर से बाहर से एकदम समृद्ध बनाती है, लेकिन काली कवच का सिंगल पर्पस है शत्रु का विनाश, शत्रु से आपकी रक्षा। लेकिन उसकी फलश्रुति में भी आपको मिलता है शत्रु नाश करे देवी सर्व संपद करे शुभे। सो गॉडेस हैज ऑलवेज बीन समबडी हु हैज ब्लेस्ड अस विथ प्रॉस्पेरिटी। इट्स नॉट जस्ट द गॉडेस, वी ऑल्सो हैव, ये कौन है, कुबेर। यस, कुबेर और द गॉड ऑफ वेल्थ। सो इट्स नॉट कि ये सिर्फ डोमेन है कि गॉडेसेस ही हैं जो प्रॉस्पेरिटी को ब्लेस करेंगी, कुबेर इज ऑल्सो नॉन एज द गॉड ऑफ वेल्थ फॉर अस, उनको कहते हैं धन धान्याधिपति। अक्सर हमारे घरों में ये सिंबल आपको मिलता है स्वस्तिक का सिंबल, स्वस्तिक मतलब शुभ, स्वस्तिक मतलब प्रॉस्पेरिटी संपन्नता संपदा। स्वस्तिक आया कहां से, संस्कृत शब्द से दो शब्द मिला के आया है, सु अस्ति, सु मतलब शुभ। आप किसी भी शब्द के सामने सु लगा देंगे तो वो शुभ हो जाएगा, उसका एक लेवल पटल अगले पटल पे चल जाएगा। पुत्र अगर सुपुत्र है तो बहुत अच्छा पुत्र है। स्वागत आप करना चाहते हैं लेकिन बहुत अच्छी तरह से करना चाहते हैं तो सुस्वागत। किसी की ग्रीव मतलब किसी का नेक अच्छा है तो वो हो जाता है सुग्रीव। तो सु शब्द जब ऐड हो जाते हैं वो और नेक्स्ट लेवल पे ले जाता है। तो सु अस्ति, अस्ति क्या है, टू बी एग्जिस्ट। ब्लेसिंग के लिए भी अस्ति आता है, अच्छे से रहो, सु अस्ति। स्वस्तिक, स्वस्तिक से, स्वस्ति से कितने सारे श्लोक शुरू होते हैं। गणपति अथर्व वेद में गणपति अथर्व शीर्ष शुरू होता है, सेकंड पंक्ति से शुरू होता है, स्वस्ति न इंद्रो वृद्ध श्रवा, स्वस्ति न पूषा विश्ववेदा, स्वस्ति न स्ताक्षो अरिष्ट नेमी, स्वस्ति न बृहस्पतिर ददातु। मतलब इंद्र जो है, मे इंद्रा ब्लेसस, स्वस्ति न पूषा, मे द सन गॉड जो सब विश्व के वेद के ज्ञानी है, मे ही ब्लेसस एंड सो ऑन। सो सु शब्द जब जुड़ जाता है तो सब कुछ शुभ हो जाता है। तो स्वस्तिक भी सु अस्ति को अगर आप एक चित्र का रूप देंगे, इलस्ट्रेशन करेंगे, डिजाइन करेंगे तो वो स्वस्तिक बन जाता है। जो स्वस्तिक है वो राइट साइड फेसिंग है। तो ये हो गया हमारे संप्रदाय में स्वस्तिक, लेकिन स्वस्तिक सिर्फ हमारे संप्रदाय में नहीं है। व्हेन आई वाज रीडिंग अप फॉर दिस टॉक, क्योंकि अगर मुझे आपको एड्रेस करना है तो मुझे बहुत पढ़ाई लिखाई करके आना चाहिए था, तो मैंने बहुत पढ़ाई की, तो आई केम अक्रॉस समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग विच आई थॉट आई मस्ट डेफिनेटली शेयर विथ यू। सो इट्स ऑल दैट बॉडी ऑफ इंटरेस्टिंग नॉलेज इन वन पिक्चर, मैं आपको अगली बार नेक्स्ट में दिखाऊंगी। देखिए, हमें लगता था स्वस्तिक हमारा है, लेकिन स्वस्तिक आपको बहुत सारी जगहों में मिला है। सबसे पहले हमें लगता था कि इंडस वैली में मिला था, इंडस वैली के कॉइन्स से मिला था, वहां से कंटिन्यूम बन के आ गया है वैदिक एज में। दो तरह के कंटिन्यूम है, वो दूसरा कंटिन्यूम मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन इट्स नॉट दैट कि इंडस वैली वॉज वेयर स्वस्तिक वॉज फाउंड। अभी जो नए आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स आ रहे हैं, सबसे पहले स्वस्तिक का जो ये है हमें मिला है मिजाइन सिविलाइजेशन यूक्रेन से।
आर्कियोलॉजिस्ट इसको डेट कर रहे हैं कि 18,000 BC, मतलब एक बहुत पुराना है, वहां पे अस्वस्तिक पाया गया था। मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, टाइग्रिस यूफ्रेटिस नदी के किनारे पे जो सिविलाइजेशन बसा इराक पे, उसमें भी आपको मिल रहा है स्वस्तिक का सिंबल। सिविलाइजेशन, इसको हम बोलते हैं मिनोअन सिविलाइजेशन। क्रीट जो है एक आइलैंड है जो एजियन सी ग्रीस के साथ साथ लगा हुआ है, वहां पर 1900 BC, मतलब इसको आप बोल सकते हैं इंडस वैली, मेसोपोटेमिया, क्रेटन और हिटाइट सारे मोर और लेस समकालीन थे। इंडस वैली का पतन जो है टुवर्ड्स द एंड आया, तो ये सारे सिविलाइजेशन उस टाइम पे आ गए थे। तो देखिए अब हिटाइट सिविलाइजेशन वेयर इज इट, एनाटोलिया, मतलब ब्लैक सी के नीचे टर्की टू द नॉर्थ ऑफ इराक तक एक हिटाइट सिविलाइजेशन था, वहां पर भी हमको स्वस्तिक का सिंबल मिला है। तो स्वस्तिक इतनी जगह गया कैसे? अब ये इसका उत्तर तो बड़े बड़े आर्कियोलॉजिस्ट देंगे, मैं तो नहीं दे सकती, लेकिन एक ऑनेस्ट और इंटेलिजेंट गेस्टवर्क अगर हम करें, स्वस्तिक हैज ट्रेवल्ड प्लेसेस बिकॉज ऑफ ट्रेड। बिकॉज एक कॉइन के रूप में इंडस वैली में था, तो इट वुड हैव बीन यू नो किस किस रूप में कहीं था, जैसे मिजाइन सिविलाइजेशन में एंड बहुत सारी सिविलाइजेशन में स्वस्तिक का एक स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस था। मिजाइन सिविलाइजेशन फॉर इंस्टेंस, वहां पे स्वस्तिक एक बर्ड के चित्र के आकार के ऊपर पाया गया है, एंड जो हमारे आर्कियोलॉजिस्ट हैं उसको ऐसे इंटरप्रेट करते हैं कि ये बर्ड है, इट रिफ्लेक्ट्स आवर सोल और आत्मा। ये बर्ड जब लिबरेट होके उड़ जाएगा, इट इज सिंबलाइजिंग द लिबरेशन विच द सोल गेट्स फ्रॉम द बॉडी आफ्टर डेथ। तो स्वस्तिक हैज अ वेरी वेरी लार्ज इम्प्लीकेशंस, जो मुझे समझ में आया व्हेन आई वाज रीडिंग अप फॉर दिस टॉक। चलिए आगे बढ़ते हैं, वहां से वैदिक एज में आते हैं। रुद्रम यजुर्वेद के दौरान लिखा गया था, लिखा तो नहीं गया था, हमारा तो श्रुति साहित्य था उस टाइम पे, यजुर्वेदों की रचना हुई थी जो बाद में श्रुति साहित्य के रूप में अगले पीढ़ी में आया और हम तक पहुंचा है। तो रुद्रम जो है आप कह सकते हैं एक शिव स्तुति है, नमो नमो बार बार आता है, वृक्षेभ्यो हरिकेशेभ्याम पशूनाम पतये नमो नमो, वनानाम पतये नमो नमो। तो एक सुंदर एक बोल सकते हैं एक साहित्य की दृष्टि से देखेंगे तो एक सुंदर अनुप्रास अलंकार बनता है। लेकिन रुद्रम इस मोर प्रोफाउंड स्क्रिप्चर इन द सेंस कि यजुर्वेद के टाइम पे किस तरह का समाज था, किस तरह की अर्थव्यवस्था थी, वो भी आपको बहुत सारे संकेत मिलेंगे। देखिए जब हम कोई ऐसे लिखते हैं तो हम बहुत डिटेल डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, लेकिन जब पद्य आता है, पोएट्री आता है, वहां पे आपको सिर्फ संकेत मिलेंगे एंड द कवि हमेशा छोड़ देता है कि आप इसको इंटरप्रेट कीजिए अपनी तरीके से, क्योंकि वो छंद में बांधना होता है तो उस छंद में वो सीमित होकर उसकी रचना होती है। उसी सीमा में भी देखिए बहुत स्पष्ट से हमको मिलता है, यहाँ कहा गया है कि रुद्र या शिव जो थे वो मंत्रिणी वाणिजा या कक्षाणाम पतये नमो नमो, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एंड चेम्बर ऑफ कॉमर्स के अधिपति एक समय पे रुद्र थे या शिव थे। अब this brings me to the idea which gives me goosebumps in the sense ki there was a time when Rudra walked this earth. He was the head of the council of ministers, he was the head of the chamber of commerce. So I think our scriptures tell us more than what we can see on the surface. Aage badhte hain, Ramayan. Dekhiye Tulsidas ne Ramayan mein bahut sundar tarike se us Ram Rajya ke dauran kya arthvyavastha thi उसके बारे में कहा है। वो लिखते हैं बाजार रुचिर, मतलब बाजार में हर तरह की जो आपकी रुचि है उस हर तरह की वस्तुएं पाई जाती थी। बनई न बरनत बिना वस्तु बिना गति पाइए, ऐसा दाम नहीं था, इन्फ्लेशन नहीं था, जो ऐसे लगता है जैसे बिना मूल्य के ही हर तरह की वस्तुएं आपको मिल जाती थी। जहां भूप रमा निवास तह की संपदा किमी गाइए, जिसके राजा लक्ष्मी के पति हैं वहां की संपदा के बारे में क्या ही कोई बताए। वो बहुत ही समृद्ध जगह रहा होगा रामराज्य। उसके बाद बहुत स्पेसिफिक तरीके से और भी वर्णन उन्होंने किया है, बैठे बजाज सराफ बणिक अनेक मनह कुबेर थे। बजाज यानी कि क्लोथ मर्चेंट्स, सोने चांदी के व्यापारी, मनी लेंडर्स, कमर्शियल बैंकर्स, हर तरह के लोग रामराज्य के दौरान थे। और कैसे थे? जैसे वो खुद ही कुबेर हों, मतलब खुद ही धन धान्याधिपति खुद ही हो। सभी सुखी सब सच्चरित सुंदर नारी नर शिशु जरट दे, सभी सुखी थे रामराज्य में, सब सुखी था क्योंकि वहां की अर्थव्यवस्था ऐसी थी,
डिमांड एंड सप्लाई में ऐसा एक इक्विलिब्रियम था कि ना तो इन्फ्लेशन था तो जो कंज्यूमर्स थे वो भी खुश थे, जो ट्रेडर्स एंड प्रोड्यूसर्स थे वो भी खुश थे। तो इस तरह की एक अर्थव्यवस्था के बारे में रामायण में कहा गया है। तुलसीदास के जो तो रामायण में कहा ही है, वाल्मीकि ने क्या कहा है वो भी मैं आपके साथ साझा करती हूँ। हाँ, ब्राह्मणा क्षत्रिया वैश्या शूद्रा लोभ विवर्जिता। समाज में चार तरह के विभाग में लोगों को बांटा गया था, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, सभी किसी में कोई लोभ नहीं था। सर्व कर्म सुप्रवर्तन्ते, सब अपने कर्म अपने कर्तव्य करते थे। पुष्टा स्वरैव कर्म भी, सब संतुष्ट थे अपना अपना कर्म करके। तो ये क्या कर्तव्य करके ये खुश थे, क्या कर्तव्य है एक ब्राह्मण का, क्या कर्तव्य है एक क्षत्रिय का, ये हमको मिलता है। मतलब कौन ब्राह्मण बनेगा, कौन क्षत्रिय होगा, कौन वैश्य होगा, ये विभाजन कैसे हुआ, ये भगवान गीता में कहते हैं। फोर्थ चैप्टर में भगवान वाच, भगवान अपने ही मुख से कहते हैं, चतुर्वर्ण माया सृष्टम, ये जो चार वर्ण है ये मेरी ही सृष्टि है। तो मैंने समाज को चार वर्ण दिए हैं, किस आधार पर दिए हैं, व्हाट इज द बेसिस, गुण कर्म विभागशः, इनका विभाजन किया गया है गुण और कर्म से। मतलब जिसका जैसा लक्षण है, जिसके जैसे कर्म है, जिसकी जैसी प्रवृत्ति है, उस हिसाब से ये चार विभाग में चले जाएंगे। तो ये क्या लक्षण है, ये क्या प्रवृत्तियां हैं, ये भी भगवान कहते हैं गीता में ही। ब्राह्मणाः क्षत्रियाः वैश्य, अच्छा ये तो ओके, शमो दमस तपः शौचम क्षांति आर्जवम एवच। शम मतलब शांति प्रियता, दम मतलब डिसिप्लिन, शौच मतलब पवित्रता हाइजीन, शांति मतलब सहिष्णुता, आर्जवम मतलब सत्य निष्ठा। फिर ज्ञानम विज्ञानम आस्तिक्यम, ज्ञान विज्ञान, नॉलेज और साइंस और धार्मिकता, इन सबका जो समावेश लेकर चलता है, जिसका स्वभाव इन सबको लेकर चलता है, वो ब्राह्मण होता है। अब क्षत्रिय कौन है, शौर्य तेजो धृति दाक्षम, शौर्य यहाँ पे है वीरता, तेज मतलब शक्ति, तेज को हम ओजस भी कहते हैं बट यहाँ पे इसका प्रसंग में आता है शक्ति, धृति मतलब दृढ़ संकल्प वाले, और जो युद्ध से भागते नहीं है, युद्ध के लिए तैयार है, वो किसी तरह से युद्ध से डरते नहीं है, पलायन नहीं करते। दानम ईश्वर भावस्य क्षात्रम कर्म स्वभावजम, दान करते हैं और ईश्वर लीडरशिप के रूप में ईश्वर का लिया गया है, जो लीडरशिप दिखाते हैं, जो नेतृत्व दिखाते हैं, वो जिसके स्वभाव में यह आता है वो क्षत्रिय होता है। कृषि गोरक्ष वाणिज्यम, एग्रीकल्चर गोरक्षा और ट्रेड एंड कॉमर्स आता है, वह जिनका स्वभाव में यह आता है, जिनके गुण ऐसे हैं, वो वैश्य कहलाते हैं। और परिचार्यात्मकम कर्म शूद्रस्यापि स्वभावजम्, शूद्र जो हैं, इन अलग जिनसे ये जो तीन वर्ण हैं उनकी सेवा में जो लगे रहते हैं, जिनकी सेवा भाव सबसे ज्यादा उनके गुण में आता है, उनके स्वभाव में आता है, वो शूद्र में विभाजित हो जाते हैं। एक हॉलीवुड फिल्म बनी थी, मुझे नहीं पता अगर आपने देखी होगी, बहुत ज्यादा हिट फिल्म नहीं है, अगर हमारे पूर्वजों ने इसको पेटेंट किया होता तो वो हॉलीवुड फिल्म से हम लोग काफी कॉपीराइट ले सकते थे। द फिल्म इज डाइवर्जेंट, उसमें एक ऐसी सोसाइटी को दिखाया गया है जिसमें उसको पांच फैक्शंस में बांटा गया है। एक कहते हैं एरिडाइट द इंटेलेक्चुअल्स, दूसरा कहते हैं डॉन्टलेस द पीपल हु प्रोटेक्ट अदर्स, तीसरा है जो दूसरों की सेवा करते हैं, चौथा है जो कृषि और इन सब कार्यों में लगे रहते हैं, पांचवें है जो न्यायाधिपति और जस्टिस सिस्टम में है। तो पांच फैक्शंस दिए गए हैं। जैसे ही मैंने फिल्म देखा होगा 3-4 साल पहले, मेरे दिमाग में यही आया, ये तो हमारे वर्ण सिस्टम से इन्होंने लेकर के ये फिल्म को बनाया है। कभी टाइम मिला तो देखिए, लेकिन वहां से शुरू होता है, लेकिन ऑफकोर्स एज अ हॉलीवुड फिल्म विद प्रोग्रेस इट हैज इट्स ओन सेट ऑफ एक्शन। आगे बढ़ते हैं, तो ये दिखाया गया है कि एक वर्ण में कौन फिट बैठता है, मतलब जिसका जैसा गुण है, जिसकी जैसी प्रवृत्ति है, जो जैसा कर्म करता है, उस हिसाब से उस वर्ण में वो चला जाता है। ये चित्र क्या आप बता सकते हैं कि मैंने कहां से लिया है? एक्चुअली अग्रवाल जी ने अपना थोड़ा सा हिंट दे दिया नहीं देते थे और थोड़ा सा अच्छा ये एक सस्पेंस बना रहता। रामायण का चित्र है, हनुमान जो है एक रथ पे सवार होके कहीं जा रहे हैं। ये चित्र भारत का नहीं है, इट हैज बीन टेकन फ्रॉम थाईलैंड।
बैंकॉक, बैंकॉक में द एमराल्ड टेम्पल ऑफ बुद्धा करके है, जिसमें पूरा जो है रामायण के कई कई सारे जो संभव है उनको बहुत सुंदर तरीके से इलस्ट्रेट किया गया है। अब मैं एक और प्रश्न मैं पूछती हूँ, अब आपको हिंट मिल गया है तो अब ये तो आप बता ही देंगे, ये कौन है और कहाँ का चित्र है? नहीं, भगवान राम नहीं है, ये अर्जुन है, लेकिन कहाँ है ये मूर्ति? जी, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में, बाली में स्पेशली, इवन अदर प्लेसेस इन इंडोनेशिया, रामायण का एक पूरा डांस बाले होता है। हाँ, नॉट ओनली दैट, दे हैव इश्यूड एन एंटायर पोस्टेज स्टैम्प कलेक्शन बेस्ड ऑन द कैरेक्टर्स ऑफ रामायण। तो ये रामायण जो हमारे अयोध्या में शुरू हुआ, वाल्मीकि ने लिखा, रामचरितमानस बना, फिर हर प्रांत में अपना एक रामायण है, तो जो भी है भारत में है, तो ये थाईलैंड और इंडोनेशिया कैसे पहुंचा? मलेशिया भी पहुंचा है, कैसे पहुंचा? द आंसर इज सिंपल, थ्रू ट्रेडर्स। सो हमको लगता है कि कहीं ना कहीं ट्रेड इज ओनली फॉर प्रॉस्पेरिटी एंड फॉर मनी, बट ट्रेड हैज ऑल्सो बीन एन एम्बेसडर ऑफ कल्चर। सो वेन आई रेड अप ऑल दिस, इट दिस काइंड ऑफ केम एंड स्ट्रक मी, सो आई मीन इट रियली इंस्पायर्ड मी एंड मोटिवेटेड मी, तो मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करूं। तो मैंने जैसे कहा कि मेरे टॉक 3 भागों में होगा, तो फर्स्ट पार्ट हम यहाँ पे एंड करेंगे। आई जस्ट सम इट अप, हमारे स्क्रिप्चर्स में, हमारे एंशियंट हिस्ट्री में, कल्चर में, हमेशा ट्रेड को हम लिंक करते हैं, कॉमर्स एंड ट्रेड को, विद पीस एंड प्रॉस्पेरिटी। रामायण में भी कहा गया है कि ऐसा एक माहौल था जहां पे कोई विधवा नहीं थी, ये वाल्मीकि ने कहा है, लेट मी कोट दैट। वाल्मीकि ने कहा कि कोई विधवा का रुदन नहीं था, ना व्याधिजम भयम व्यालकृतम भयम, किसी किसी का नहीं था, मतलब कोई विधवा नहीं थी, मतलब ऐसा एक पीसफुल माहौल था, कोई वॉर नहीं था, इट वाज अ पीसफुल प्लेस, पीसफुल टाइम ड्यूरिंग रामराज्य, इंटरनल सिक्योरिटी, एक्सटर्नल सिक्योरिटी, एवरीथिंग वाज एकदम सही था, किसी को कोई भय नहीं था। ऐसे ही निर्भय वातावरण में, ऐसे ही पीसफुल वातावरण में ट्रेड एंड कॉमर्स कैन फ्लरिश। तो जहां जहां आप देखेंगे कि ट्रेड एंड कॉमर्स हैव फ्लरिश्ड, इट्स ऑलवेज टुगेदर, पीस एंड प्रॉस्पेरिटी। मार्केट्स वेर ऑर्गेनाइज्ड, जहां जहां आप देखेंगे, आपने रामचरितमानस सुना, इवन इन अदर एंशियंट, इंडस वैली का भी आप देखेंगे, यूसी वैदिक एज का भी देखेंगे, ऑर्गेनाइज्ड मार्केट्स थे, ट्रेड रूट्स, वेल फॉर्म्ड ट्रेड रूट्स थे। वी नो फॉर श्योर दैट इंडस वैली हैड ट्रेड कनेक्शंस विद मेसोपोटेमिया एंड ऑल द अदर कॉन्टेम्प्रेरी सिविलाइजेशंस, एंड मैसिव डेवलपमेंट ऑफ पोर्ट्स, जहां से वी नॉट ओनली एक्सपोर्टेड, जैसे इंडस वैली एक्सपोर्टेड प्रेशियस स्टोन्स एंड टिम्बर, बट वी ऑल्सो एक्सपोर्टेड आवर कल्चर, दैट इज वेरी क्लियर। तो ये है हमारा फर्स्ट पार्ट। जो सेकेंड पार्ट ऑफ द टॉक है, आई हैव ऑर्गेनाइज्ड कि यहां से हमने शुरुआत किया, बट वेर डिड वी गो बाय द टाइम वी बिकेम इंडिपेंडेंट, हाउ डिड द वर्ल्ड व्यू चेंज एंड आज तक पहुंचते, तो वो रास्ता जो है हम सेकेंड पार्ट ऑफ द टॉक में कवर करते हैं, द चेंजेस इन वर्ल्ड व्यू। वेदर वी एग्री और वी चूज टू इग्नोर, और वी मे नॉट वॉन्ट टू एक्नोलेज, वी आर नॉट फॉलोइंग द वर्णा सिस्टम एज इट वॉज एनविसाज्ड इन द भगवद्गीता। भगवद्गीता में था जिसका जैसा गुण है, मतलब कोई भी वर्ण में जा सकता था, लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वर्णा सिस्टम जो है वो और कॉम्प्लिकेटेड होता गया। सिंपल था, मतलब सिंपल क्या होता है इकोनॉमिक्स में, 1 और 2 वेरिएबल्स जहां होते हैं वो सिंपल होता है, लेकिन जब मल्टीपल वेरिएबल्स आ जाते हैं तो एक कॉम्प्लेक्स इक्वेशन हो जाता है। तो सिंपल था वहां पे, जैसे आपका गुण है, जैसे आपके कर्तव्य हैं, आपकी जैसी प्रवृत्ति है, आप वर्ण, आपका वर्ण उस हिसाब से आप उस वर्ण में रहेंगे। लेकिन मल्टीपल वेरिएबल्स आ गए, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट वेरिएबल था कि जो भी जिस भी ट्रेड में था, या जो भी जिस भी मान लीजिए टीचर था, तो वो चाह रहा था कि मेरा ही बच्चा मेरे ही वर्ण में रहे, हेरिडिटेड। दिस ये वेरिएबल हमारे गीता के दौरान नहीं था, जो भगवान ने कहा उस टाइम पे नहीं था, ये वेरिएबल नया आ गया, हेरिडिटरी बन गया। तो द मूवमेंट बिटवीन वर्णास बिकेम रेस्ट्रिक्टेड। हाँ, अनदर मेजर सोशियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट जो आया है वो है प्यूरिटी एंड पोल्यूशन। नो, सोशियोलॉजी में इसको हम लोग अगर देखें, किसी के घर में जब एक डेथ हो जाता है, तो आज भी हम इसका पालन करते हैं कि 13 दिन तक
एक हम लोग बोलते हैं तमिल, विसे तीट, जो घर में है वो 13 दिन तक घर में ही रहते हैं, बाहर नहीं जाते। मुझे लगता था कि ये क्या सिस्टम है, लेकिन कोविड ने इस सिस्टम का पूरा लॉजिक समझाया कि उस जमाने में जिस तरह की स्वास्थ्य व्यवस्था थी, इफ देर इज अ डेथ यू आर नॉट श्योर कि किस इन्फेक्शन से हुआ क्या हुआ, तो जो लोग उसके कॉन्टेक्ट में आए उनको एक क्वारंटाइन में रहना जरूरी था। दैट इज एग्जैक्टली वॉट कोविड हैज टॉट अस। तो प्योरिटी एंड पोल्यूशन स्टार्टेड एज अ प्रिकॉशन फॉर हेल्थ, एज अ प्रिकॉशन फॉर हाइजीन। बहुत सारे ऐसे ऑक्यूपेशन थे जो इम्प्योर थे, अनहाइजीनिक थे, तो देर वॉज अ नीड टू फॉलो टू बिकम प्योर बिफोर यू एंटर द सोसाइटी। नाउ कंबाइनिंग दीज टू वेरिएबल्स, हेरिडिटरी हेरिडिटी एंड प्यूरिटी एंड पोल्यूशन, प्यूरिटी एंड पोल्यूशन वॉज अ मीन्स टू एन एंड, मीन्स टू अचीव गुड हेल्थ, मीन्स टू अचीव हाइजीन। लेकिन जब प्यूरिटी एंड पोल्यूशन इटसेल्फ बिकेम द एंड, इफ देयर आर बेटर वेज ऑफ, आपने ग्लव्स पहन लिया, आपने मास्क पहन लिया, आपने हाइजीन अचीव किया, तो क्या हमें वो डिस्टेंस रखने की जरूरत थी, क्या वो पोल्यूशन मानने की जरूरत थी? वो थॉट नहीं आया। प्यूरिटी एंड पोल्यूशन बिकेम एन एंड इन इटसेल्फ एंड इट बिकेम हेरिडिटरी। तो समाज में और सारा कॉम्प्लिकेशन हो गया। चार वर्ण बिकेम एंडलेस नंबर ऑफ जातिस, जिसको हम आज कहते हैं कास्ट सिस्टम। तो जब कोई बोलता है कास्ट सिस्टम, इट इज जाति एंड नॉट वर्ण। वर्ण तो चार ही थे, भगवान खुद बोल के गए हैं कि मैंने उसकी सृष्टि की है। इतनी जातियां हैं, हम लोग इंडियन रेलवेज के लिए, सर वुड बेयर मी आउट, इंडियन रेलवेज के लिए हम लोग बोलते थे कि इतने सारे विभाजन हैं, इतने सारे डिविजन्स हैं। हाँ, कल आप जस्ट वेस्ट बंगाल में देखेंगे, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर, देन यू हैव ईस्टर्न रेलवे, साउथ ईस्टर्न, ईस्टर्न सेंट्रल, साउथ सेंट्रल, साउथ सेंट्रल, इतने सारे विभाजन। हम बोलते थे कि इतनी जातियां तो भारत में नहीं है जितने इंडियन रेलवेज में है। एनीवे, सो जोक्स अपार्ट, बट वी हैव मल्टीपल जातीज, एडिंग मोर वेरिएबल्स एंड कॉम्प्लेक्सिटी इन टू आर सोसाइटी। ये हो गया। एंड एडिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ प्यूरिटी एंड पोल्यूशन, वी स्टार्टेड, और द सोसाइटी स्टार्टेड एक्सेप्टिंग वॉट वी कॉल एस अनटचेबिलिटी। पहले था कि जो अनप्योर का काम करता था, वो जब प्यूरिफाई हो जाए, नहा ले, तो ही कुड कम बैक, बट देन इट सो हैपन दैट वी स्टार्टेड आउटकास्टिंग पीपल, सेइंग कि आप इम्प्योर काम करते हैं, पोल्यूटिंग काम करते हैं, तो आप बाहर ही रहिए हमेशा। सो वी स्टार्टेड अनटचेबिलिटी, एडेड मच मोर कॉम्प्लिकेशन टू द सोसाइटी, जो हमारे ओरिजिनल वर्ण सिस्टम में नहीं था। जब दयानंद सरस्वती कहते थे ना, गो बैक टू द वेदास, एग्जैक्टली दिस वॉज हिज पॉइंट, कि वेदों में ये नहीं कहा गया है, ये तो हमारे आचरण में ओवर द पीरियड ऑफ टाइम डेवलप होके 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 इतने सारे विभाजन आ गए, राइट जी, बहुत सारे आ गए। अगर कोई देश समृद्ध है, ऑब्वियसली इट इज गोइंग टू इनवाइट इन्वेजन्स। ओनिडा का एक एडवर्टाइजमेंट हमारे पास हमारे बचपन में दूरदर्शन में आता था, नेबर्स एनवी ओनर्स प्राइड। सो इफ द ओनर इज हैविंग सम प्राइड, वो नेबर्स एनवी है, एंड नेबर विल डेफिनेटली अटैक। सो इंडिया वॉज नो एक्सेप्शन, वी हैड अ लॉट ऑफ इन्वेजन्स। राइज ऑफ इंपीरियलिज्म, इंपीरियलिज्म एज सच कहता है कि दूसरे कल्चर्स जो हैं, दे आर अनसिविलाइज, दे आर बारबेरिक, एंड द यूरोपियन सिविलाइजेशन और कल्चर इज सुपीरियर, एंड वी नीड टू टीच द बारबेरियंस हाउ टू लिव। दैट इज इंपीरियलिज्म। बट इंपीरियलिज्म उस तरह से आया नहीं। इंपीरियलिज्म किस मुखौटा पे, कौन सा मुखौटा पहन के आया? एज एन ईस्ट इंडिया कंपनी, चाहे वो पोर्चुगल हो, चाहे स्पेन हो, चाहे फ्रांस हो एंड इंग्लैंड, दे ऑल केम एज ट्रेडर्स। ईस्ट इंडिया कंपनी बनकर आए, ट्रेड के मुखौटा पहनकर आए, टू स्प्रेड द मैसेज ऑफ और टू टेक ओवर इंपीरियलिज्म। सो जब इतने सारे वेरिएबल्स हमारे समाज में जुड़ते गए, जुड़ते गए, जुड़ते गए, द वर्ल्ड व्यू टुवर्ड्स ट्रेड एंड कॉमर्स चेंज्ड, राइट? इट बिकेम, इट वॉज नॉट कंसिडर्ड अ समथिंग पीस एंड प्रॉस्पेरिटी। देर वॉज अनदर वर्ल्ड व्यू विच वॉज इमर्जिंग, विच ऑल्सो टॉक्ड अबाउट एक्सप्लॉइटेशन ऑफ वर्कर्स। मल्टीपल रेवोल्यूशन जो वर्ल्ड में हुए, रशियन रेवोल्यूशन बींग वन ऑफ देम, जहां पे एक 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 नई विचारधारा जो है आपके सामने आने लगी कि वी शुड नॉट हैव एनी प्राइवेट प्रॉपर्टी एट ऑल, इट शुड बी द ओनरशिप ऑफ द प्रोलेटेरियट और द वर्कर्स, प्राइवेट प्रॉपर्टी इज एन इल। इस तरह की एक विचारधारा आई, एंड इट वाज, इट केम विद रशियन रेवोल्यूशन, द अदर रेवोल्यूशंस व्हिच हैपेंड ड्यूरिंग दैट टाइम। तो एक एक्सप्लॉयटेशन, ये वर्ड जो है प्राइवेट प्रॉपर्टी के साथ, प्राइवेट एंटरप्राइज के साथ, ट्रेड एंड कॉमर्स के साथ जुड़ गया। It could be because of caste exploitation, it could be because of class exploitation, it could be a combination of both. So, ये एक शब्द जो है जुड़ गया because of the various developments that happened over the years. ठीक?
फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान ये वर्ल्ड व्यू कैसा रहा? फ्रीडम स्ट्रगल में बहुत सारे जो रेवोल्यूशनरीज थे दे सब्सक्राइब टू द कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी, राइट? लेकिन गांधी जी का एक अलग वर्ल्ड व्यू था. उनको लगता था, कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी कहता था कि सारे कैपिटलिस्ट को एनिहिलेट द अपोनेंट्स, यू हैव टू डिस्ट्रॉय द एंटायर कैपिटलिस्टिक सिस्टम एंड ब्रिंग इन द रेन ऑफ द प्रोलेटेरियट. ये था कम्युनिस्ट बेसिक आइडियोलॉजी. गांधी जी का कहना था कि इट इज बेस्ड ऑन वायलेंस. कोई भी चीज इफ इट इज बेस्ड ऑन वायलेंस, इट के नॉट बी अ सोल्यूशन. अगर आप वायलेंटली करते हैं तो आपके एक नए सेट ऑफ विक्टिम्स तैयार हो जाएंगे जो जस्टिस मांगेंगे. एक सेट ऑफ विक्टिम्स जो जस्टिस मांग रहे थे, उन्होंने वायलेंस से इनको ओवरथ्रो किया, तो नाउ दीज आर द न्यू सेट ऑफ विक्टिम्स. नाउ दे विल अगेन स्टार्ट आस्क फॉर जस्टिस, दे विल परपेचुएट वायलेंस, एंड अ नाइफ फॉर अ नाइफ विल लीव द एंटायर वर्ल्ड ब्लाइंड. ये गांधी जी की सोच थी. तो गांधी जी के अनुसार जो है प्राइवेट एंटरप्राइज कैसा होना चाहिए, ही केम अप विद अ वेरी यूनिक थियोरी जो कभी प्रैक्टिस में नहीं आया, थियोरी ही रहा है, बट वी ड्रू अ लॉट ऑफ इट इनटू आवर कॉन्स्टिट्यूशन व्हिच वी विल सी लेटर. तो लेट अस सी व्हाट इज द ट्रस्टीशिप थियोरी व्हिच गांधी जी प्रोपगेटेड. ही सेड कि प्राइवेट प्रॉपर्टी से मैं अगेंस्ट नहीं हूँ, प्राइवेट एंटरप्राइज होना चाहिए, हर एक को अपना हक होना चाहिए कि अपना व्यापार बनाए, उसको इसका विस्तार करें. But the property should be held in trust of the workers who are helping it in building the property or enriching it, and there should be a good and just method of sharing of profits. He said this is the non-violent solution for the exploitation which has been attached to private enterprise. अल्टीमेटली ये सारे जो विचारधाराएं, ये सारी चीजें लेकर हमारे जब इंडिपेंडेंस हुआ, तो what was it that the कॉन्स्टिट्यूशन इनकॉर्पोरेटेड. प्रियम्बल में कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि वी आर अ सोवरीन सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक रिपब्लिक. तो सोशलिस्ट इज द टर्म विच आई एम पिकिंग. इट वॉज वेरी क्लियर दैट गवर्नमेंट विल प्ले अ मेजर रोल, बिकॉज इंडिया इतने सालों के इंपीरियल रूल के बाद देर वॉज अ नीड टू गवर्नमेंट टू टेक लीडरशिप प्ले अ बिग रोल. दैट डजंट मीन प्रॉपर्टी विल नॉट बी अलाउड. Not the communist thinking that Kisara private property will stand vested to the state. No, there is a right to property. And jab constitution aaya, the right to property was a fundamental right. Matlab, agar koi aapse, the state is taking away your right to property, the person has the right to approach the Supreme Court directly. It was a fundamental right. Baad mein right to property ka ek bahut badhiya journey hai, wo ek alag session hona chahiye uspe. But there will be regulations. Aisa nahi hai, if there is any right, जितने भी राइट्स कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी करता है, दे आर ऑल सब्जेक्ट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस. सो देर विल बी टैक्सेस, देर विल बी लाइसेंस, देर विल बी लेबर लॉस टू इंश्योर दैट देर इज नो एक्सप्लॉयटेशन. देर इज ऑल्सो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट. यू हैव द राइट टू मूव अक्रॉस द कंट्री. आप कहीं पर भी जा सकते हैं, अपना घर बना सकते हैं, अपना व्यापार बना. यू हैव द राइट टू चूज योर ऑक्यूपेशन एंड ट्रेड फ्रीली. नाउ कॉन्स्टिट्यूशन में जब बना, तो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन हैज ब्यूटिफुल इलस्ट्रेशंस फ्रॉम इंडियन हिस्ट्री. तो जो दो चैप्टर्स हमारे लिए बहुत ज्यादा रेलेवेंट हैं इस टॉक के लिए, उसमें क्या इलस्ट्रेशन है एक बार देखते हैं. बहुत क्लियर नहीं है क्योंकि यू नो दिस इज टेकन फ्रॉम द नेट. दिस इज अ चैप्टर ऑन फाइनेंस एंड प्रॉपर्टी. इसका इलस्ट्रेशन किया गया है ब्रॉन्ज जो स्टैचू ऑफ नटराजा है, जिसको चोला किंग्स ने कमीशन किया था. नाउ नटराजा जो स्टैचू है, I'll have to slightly digress from the topic. Now, Natarajat statue के बहुत सारे interpretations हैं. मेरे जो dance teacher की teacher थी, Dr. Padma Subramaniam, उन्होंने एक सुंदर इसको describe किया है कि what is Natarajat, what does Natarajat stand for? वो posture क्या है? Posture is एक हाथ में है दुंदुभी जो डमरू, which stands for creation. एक हाथ में है अग्नि, which stands for destruction. एक हाथ में है अभय हस्त, विच स्टैंड फॉर प्रोटेक्शन. और एक हाथ और पैर थोड़ा उठा हुआ है, दैट स्टैंड फॉर सालवेशन. एंड नटराजा का जो दूसरा पैर है वो अपस्मार नाम के एक असुर के ऊपर रखा गया है. ही स्टैंड फॉर इग्नोरेंस. सो नटराज जो है उसको दबाते हैं, ठीक है. शिव जो है, इन मेनी वेज जो हमने कंटिन्यूटी की बात की थी कि स्वस्तिक एज अ कंटिन्यूटी बिटवीन इंडस वैली एंड वेदिक, शिव इज ऑल्सो अ कंटिन्यूटी. मतलब पशुपति करके जो सील इंडस वैली में पाया गया था, शिवा एज द लॉर्ड ऑफ एनिमल्स, शिवा कंटिन्यूस एज रुद्रा इन वेदिक रिलीजन.
नटराजा का और एक इंटरप्रिटेशन डॉक्टर पद्मा सुब्रमण्यम ने ही दिया है. उन्होंने कहा कि इससे पहले एक नागा कल्ट था जिसको वैदिक रिलीजन ने आके उसको अपने में सब्स्यूम किया. सो दैट इज व्हाई नटराजा हैज अ नागा ऑन हिज शिवा हैज अ नागा. तो नटराजा के बहुत सारे इंटरप्रिटेशन है, काइंड ऑफ डायग्रेस्ड. एंड और एक बहुत अच्छी बात क्या है कि जो हमारे तीन डिफरेंट शास्त्र हैं, एक है नाट्य शास्त्र, एक है शिल्प शास्त्र या आगम शास्त्र, जिससे जिसके आधार पर ये स्कल्पचर्स आप जितने भी मंदिरों में जाते हैं बनाए हुए हैं, और तीसरा है योग. ये तीनों कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं. डांस में ऐसे पोस्टर्स हैं जो मंदिर में आपको मिलेंगे, योगा के पोस्टर्स भी आपको मंदिरों में मिलेंगे. एंड अगेन आई एम कोटिंग डॉक्टर पद्मा सुब्रमण्यम, शी सेड अ वेरी ब्यूटिफुल थिंग, वेस्टर्न सिस्टम इज वेरी डिफरेंट. आई एम नॉट सेइंग इट्स बैड और गुड, व्हाट आई एम सेइंग इज अगर आप एक पियानो बजाते हैं तो आपके सामने वो रखा रहता है, तो आपका जो स्किल है उसको देखते हुए बजाना है. मतलब आप पियानो नहीं देख सकते, आपको वो अलग स्किल है. और जो इंडियन सिस्टम है, जो हारमोनियम है, उसको लेकिन आपको आंख बंद करके बजाना है. क्यों? द बॉडी इज ट्रेन्ड टू बी फॉरगॉटन, चाहे वो योगा हो, चाहे वो डांस हो, चाहे वो म्यूजिक हो. इंडियन जो ट्रेडिशनल है कि यू हैव टू फॉरगेट योर सेल्फ. अगर आपको परफॉर्म करना है, आपको नहीं देखना है सामने कौन बैठा है, आपको आंख बंद करना है एंड यू हैव टू फॉरगेट योर सेल्फ, यू हैव टू फॉरगेट द सराउंडिंग्स, उसमें एकदम लीन होकर उसको परफॉर्म करना है. दैट इज सम यूनिक सिस्टम ऑफ इंडिया, इंडियन सिस्टम. सारे ही में वही आता है, चाहे वो योगा हो, चाहे वो म्यूजिक हो, चाहे वो डांस. आई थिंक वी हैव डाइग्रेस्ड. नटराजा हैज बीन यूज्ड टू इलस्ट्रेट वन पार्ट. Another part देखिए जो एकदम relevant है, part on trade and commerce, जहां पे clearly mention किया गया है कि everybody can trade freely across the country, the state can impose reasonable restrictions in the form of taxation or any other reasonable restriction. इसको कहां से illustrate किया गया है? ये जो rock edict है, ये महाबलीपुरम से लिया गया है और इसका illustration किया गया है. Again, इसके दो तरह के interpretations हैं. एक कहता है कि अर्जुना का पिनांस है, तपस्या है, जहां पे अर्जुन जो है वो भगवान शिव की तपस्या करते हैं, बोलते हैं मुझे पशुपतास्त्र दीजिए, which is an all powerful weapon. दूसरा जो interpretation है, ये कहते हैं कि ये भागीरथ हैं, जो जो एक आप देख रहे हैं योगी जो एक पैर पे खड़े होके तपस्या कर रहे हैं. दूसरा इंटरप्रिटेशन कहता है कि ये भागीरथ हैं, he is praying to, again to Lord Shiva for the descent of the Ganges. अब वो वाला भी आपको वहां से मिल जाएगा. तो ये इसके तरह की इंटरप्रिटेशन से हमको ये इलस्ट्रेशन दिया गया है टू इलस्ट्रेट द चैप्टर ऑन ट्रेड एंड कॉमर्स. लेट्स मूव ऑन. एक्चुअली जब मैं ये दोनों फोटोग्राफ्स मैंने इलस्ट्रेशन जब कलेक्ट किए तो मैंने बहुत दिमाग लगाया कि ये क्यों ऐसे इलस्ट्रेट हुए हैं, व्हाट इज द रिलेवेंस ऑफ दीज इलस्ट्रेशन टू दैट पर्टिकुलर चैप्टर ऑन फाइनेंस और द पर्टिकुलर चैप्टर ऑन ट्रेड एंड कॉमर्स. ढूंढ ढूंढ के एकदम थक गए. फिर बाद में एक छोटे से आर्टिकल से पता चला कि ये जितने पार्ट्स हैं, पार्ट 1, 2, 3, 4, इट स्टार्ट्स विद इंडस वैली एंड गोज अप टू फ्रीडम स्ट्रगल. क्रोनोलॉजिकली इनको इलस्ट्रेट किया गया है, मे नॉट बी रेलेवेंट टू दैट पर्टिकुलर चैप्टर, बट इट ओनली हाइलाइट्स आवर ट्रेडिशन. या पोस्ट इंडिपेंडेंस, राइट टू प्रॉपर्टी वॉज अ फंडामेंटल राइट, लेकिन गवर्नमेंट चाह रही थी कि लैंड रिफॉर्म्स हो, एक्सेस सीलिंग सरप्लस लैंड, सीलिंग इनेक्ट किए गए बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स में, सीलिंग सरप्लस लैंड को वेस्ट किया गया एंड रीडिस्ट्रीब्यूट किया गया अमंग द लैंडलेस. सो अगर लैंड रिफॉर्म्स करना है और अगर ये राइट टू प्रॉपर्टी बिकम्स अ फंडामेंटल राइट, इट बिकम्स, सुप्रीम कोर्ट वॉज फ्लडेड विद केसेस, हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट. सो उसको एक अमेंडमेंट करके, एक संशोधन करके उसको फंडामेंटल राइट से निकाला गया. इट्स स्टिल अ लीगल राइट, नोबडी कैन टेक अवे आवर प्रॉपर्टी विदाउट ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ. सो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ कुड बी अ लैंड रिफॉर्म्स एक्ट, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ कुड बी अ लैंड एक्विजिशन एक्ट, एंड नोबडी कैन टेक अवे द प्रॉपर्टी विदाउट ड्यू कॉम्पेंसेशन. ये दोनों चीजें अभी भी हैं, बट ओनली थिंग इट्स अ लीगल राइट. अगर कोई प्रॉपर्टी ले लेता है तो यू विल फाइट इन द अप्रोप्रिएट कोर्ट जो मेंशन किया गया है. यू कैन नॉट अप्रोच द हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली. ये आया है. सब्सिक्वेंटली ये हुआ है कि लैंड रिफॉर्म्स एक्ट जो है 18, क्योंकि मेरा डोमेन सब्जेक्ट है, आई एम जस्ट शेयरिंग सम मोर विथ यू. जो पुराना एक्ट 1 था 1897, विच वॉज इनएक्टेड बाय द ब्रिटिश, वो कई सालों तक चला. लेकिन 2014 से एक राइट टू फेयर कॉम्पेंसेशन एक्ट वॉज एनएक्टेड, विच अगेन स्ट्रेंथेंस द राइट टू प्रॉपर्टी, विच ब्रिंग्स प्रोविजंस ऑफ कंसेंट, विच ब्रिंग्स मेनी मोर यू नो सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट. बहुत सारे ऐसे नए प्रोविजंस आए हैं जो राइट टू प्रॉपर्टी को स्ट्रेंथन करता है. तो राइट टू प्रॉपर्टी हैज हैड इट्स ओन, क्या कहें, जर्नी, अप्स एंड डाउन्स रहा ही है उसका. अल्टीमेटली इट स्टिल कंटिन्यूज टू बी अ लीगल राइट.
एक ऐसा दौर चला था जब गवर्नमेंट डिसाइडेड कि वी विल प्ले इवन मोर ग्रेटर रोल देन व्हाट वाज थॉट इनिशियली व्हेन वी बिकेम इंडिपेंडेंट. 1953, व्हाट वाज द रोल दैट द गवर्नमेंट टुक अप इन 1953? एयर इंडिया को टाटा से लिया गया था. अब एयर इंडिया वापस चला गया है. 1956, जो हम सोच नहीं सकते, नहीं बैंक्स आ रहा है. नेक्स्ट इज 1969. 1956 वाज व्हेन गवर्नमेंट सेटअप अ 5-star होटल. आज की तारीख में आप सोच सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल और गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना एक 5-star होटल सेटअप करेगा? नहीं. बट उस टाइम पे ये था कि हम सब कुछ नेशनलाइज करेंगे. 1969, मैडम यू हैव ऑलरेडी टोल्ड, सीरीज ऑफ बैंक्स वेर नेशनलाइज्ड. 1981, हर आम आदमी का सपना पूरा होना था, एक गाड़ी बननी थी, तो मारुति वॉज सेटअप इन 1981. सो टूडे वी के नॉट थिंक दैट गवर्नमेंट विल प्रोड्यूस कार्स. हाँ, बट एक ऐसा दौर भी था देन गवर्नमेंट सेड यानी प्राइवेट एंटरप्राइज नहीं, हम सब कुछ करेंगे. एक नेशनलाइजेशन और पीएसयूज का बड़ा दौर चला. लेकिन जब व्हेन द गवर्नमेंट टेक्स अप, देखिए गवर्नमेंट जब एम्प्लॉयर होता है तो हु इज द एम्प्लॉयर? एवरीबडी. तो व्हेन एवरीबडी इज द एम्प्लॉयर, नोबडी इज द एम्प्लॉयर. आपने सुना होगा एवरीबडी इज नोबडी, क्योंकि एवरीबडी क्या है, हर कोई बोलता है मैं नहीं हूं, वो है, वो नहीं है, वो है, वो नहीं है, वो है, तो आंसरेबिलिटी नहीं रहता है. तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट वॉज नॉट कॉम्पिटेंट और डिड नॉट हैव दी व्हाट डू यू से जो स्ट्रेंथ विच अ प्राइवेट सेक्टर हैज टू रन एन एंटरप्राइज प्रॉफिटेबली. सो वी वर ऑल टर्निंग इन लॉसेज एंड लॉसेज एंड लॉसेज एंड टैक्स पेयर्स मनी वॉज काइंड ऑफ गेटिंग ड्रेन्ड. फिर ये एक दौर आया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, व्हेन वी ओपन द इंडियन मार्केट्स टू ग्लोबल मार्केट्स. लाइसेंसिंग के इतने, जो सर ज्यादा अच्छा बता पाएंगे क्योंकि हम तो पोस्ट लिबरलाइजेशन के चिल्ड्रन हैं, तो उस टाइम पे जो 90s में शुरू हुआ था, लाइसेंस राज को तोड़ने की बात थी कि वील हैव लेसर एंड लेसर एंड लेसर रेगुलेशन. वी स्टार्टेड गवर्नमेंट विल प्ले अ मेजर रोल, बट इसके बाद इट वॉज दैट वी विल हैव अ लेसर एंड लेसर रोल. And of course, liberalization. Now, I would like to point, already I pointed out ki the role which trade played in promoting culture or spreading our culture across our borders. Yahan pe we played the private sector played a very major role. Jab Mandal Commission ka report aaya and the government was about to implement it, we saw a lot of people burning alive, protesting ki nahi isko implement hona chahiye. Lekin ultimately, jab Mandal Commission implement hua, nobody was burnt, nobody was protesting. How was it possible? Because privatized ho gaya tha. Bahut sare jobs jo hain private sector ne create kiye, and jo jobs government nahi de pa rahi thi, private sector was giving it. So kahin na kahin, I think the private sector has contributed in a big way to arrest social unrest and move towards social justice. Contemporary India mein, government will play the role of facilitator. आज जैसे ही मैंने बोला कि डू यू थिंक गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना और वेस्ट बंगाल विल सेट अप 5-star होटल, एवरीबडी वाज स्माइलिंग. गवर्नमेंट इज नॉट गोइंग टू बी इन बिजनेस, हैज नो बिजनेस टू बी इन बिजनेस. ये बहुत क्लियरली आ गया है. गवर्नमेंट एज अ फैसिलिटेटर इज नॉट माई वर्ड्स, इट इज द स्टेटेड पॉलिसी ऑफ गवर्नमेंट. मेक इन इंडिया में कहा गया है कि यही होगा. वील प्ले द रोल ऑफ अ फैसिलिटेटर. हाउ विल वी फैसिलिटेट? Will create an enabling environment. What kind of enabling environment? It could be in the form of subsidies. Subsidies for startup. Ek startup ki policy hai, itna detail mein aap, agar aap dekhenge, to itne sare cheeze likhi gayi hai usme. After the startup policy came into being, ek saal mein more than 14,000 startups got registered. And wo unicorn bhi hai. There are some unicorn, more than 100 unicorn startups India mein hi aa gayi hai. So subsidies and incentives, tax. इनकम टैक्स एक्ट में 3 साल इनकम टैक्स में थी, तो इनकम टैक्स एक्ट और मोटा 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 ही होता गया, पतला नहीं हुआ. क्यों? बिकॉज वी डोंट यूज इनकम टैक्स टू कलेक्ट, एक्ट टू कलेक्ट इनकम टैक्स. वी यूज इट फॉर अ लार्जर पर्पस. वी यूज इट फॉर सोशल, वी यूज सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक ग्रोथ. सो सेक्शन 10 गिव्स अ सीरीज ऑफ एग्जेम्पशंस. आप अगर एक बैकवर्ड एरिया में कोई बिजनेस सेटअप करता है तो उसके लिए टैक्स एग्जेम्पशन, स्टार्टअप्स के लिए टैक्स एग्जेम्पशन एक्सेट्रा है. Right, बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स इंक्लूडिंग वेस्ट बंगाल हैव कम अप विद इंडस्ट्रियल पार्क्स वेयर इन लैंड इज मेड अवेलेबल. सो प्लग प्ले एंड यू नो प्लग एंड प्ले इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ मिलता है, सो दैट बिजनेसेस कैन कम एंड सेट अप. लोन्स, मुद्रा लोन्स अवेलेबल हैं. ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, नाउ दिस इज द बिगेस्ट मंत्रा टुडे. एंड गवर्नमेंट्स अक्रॉस द कंट्री, स्टेट एंड सेंट्रल, आर वर्किंग टू इंश्योर दैट
देर इज ईज ऑफ डूइंग बिजनेस. एक टाइम ऐसा था कि अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है रजिस्ट्रेशन ऑफ कंपनी के लिए ही दर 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 भटकना पड़ेगा. उसके बाद आपने तो कंपनी रजिस्टर किया, अगर आप थक नहीं गए हैं उसके बाद आप लैंड की तलाश करेंगे, उसके लिए आप दर दर भटकेंगे. यू विल रजिस्टर इट, यू विल फाइंड कि एनकम्बरेंस फ्री है कि नहीं, उसके बाद आप म्यूटेशन के लिए तहसीलदार के पास जाएंगे. तो जगह जगह आप भटकते रहेंगे. अभी तो आपने कंपनी चलाया भी नहीं है, अभी तो आप सिर्फ लैंड भी खरीद रहे हैं. उसके बाद जब आपको एस्टैब्लिश करना है बिल्डिंग रूल्स, बिल्डिंग परमिशंस एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वांट्स दैट द मेजर 8 स्टेप्स जो हैं इन सेटिंग अप ऑफ अ बिजनेस एंड रनिंग शुड बी कंप्लीटली कॉन्टैक्ट फ्री. दैट इज द अल्टीमेट एम. इट शुड बी अ सिंगल विंडो सिस्टम. जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं आपके लिए गवर्नमेंट गवर्नमेंट है. वाई शुड यू डील विथ एक्स वाई जेड डिपार्टमेंट फॉर वन पर्पस? आपका पर्पस एक ही है. भले ही हम अलग अलग डिपार्टमेंट्स में साइलोज में हम काम करेंगे, दैट शुड बी आवर प्रॉब्लम, दैट शुड नॉट बी योर प्रॉब्लम. दैट इज द कोर आइडिया ऑफ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस. वर्ल्ड बैंक में वी हैव इम्प्रूव्ड अवर रैंक. 63rd पे रखा गया है हमें आउट ऑफ 190 odd countries. पहले 100 से था, अब 63 में आया है, एंड आई एम श्योर वील इम्प्रूव फर्दर. And overall enabling employee. So these are something which are very specific to industry, trade, commerce, overall infrastructure, airports, connectivity, national highways, sab kuch. And trade, free trade agreements so that we can have free trade. Government will play that role. And ultimately, peace and prosperity. Government ka sabse bada role hai. So now, you know, jab bhi, dekhiye, if your FTCCI jo hai, and similar, jitne bhi chambers of commerce hai, in sociology we call them as interest groups. You have joined together to protect your interests. You are also a pressure group. Sarkar aapki baat sunti hai, aap us pe pressure dal sakte hain. Agar aap dalenge pressure to subsidy niklega, lekin aap agar pressure dalenge to law and order bhi niklega. So instead of targeting individual firms wherein one or two will benefit, if you put a pressure and create a bigger environment for infrastructure and law and order, I think automatically trade and commerce will evolve. So I think that is a major role that we can think of in the coming days. I'm sure it's being implemented, but usko agar ab samne rakha jaye, to it will be a very different kind of an environment. Aaj ke, so I finished the second part there, and now we move ki what could be the Varna Dharma in the present age. तो मेरा वर्ण क्या है, चलिए मैं अपने आप से शुरू करती हूँ. मेरी जाति ब्राह्मण है. हाँ, मैं ब्राह्मण परिवार में पैदा हुई हूँ. माय हस्बैंड इज आल्सो ब्राह्मण, सो मैं ब्राह्मण जाति की हूँ. क्या मेरा वर्ण ब्राह्मण है? मैं एक प्रशासनिक सेवा में हूँ, लीडरशिप पोजीशन में हूँ, मतलब तो फिर तो मेरे का क्षत्रिय गुण आ गए हैं. लेकिन सर का एक मैंने यूट्यूब वीडियो देखा है, हमारा सर्विस ही इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस. वी आर हियर टू सर्व The other वर्णस. हमारे में शूद्र भी है. हाँ, मेरा कॉमर्स बैकग्राउंड है, तो कहीं ना कहीं यू विल एक्सेप्ट मी एज वन ऑफ यू, आई डोंट नो. तो आज कॉन्स्टिट्यूशन हैज गिवन अस ओपन द डोर्स टू गो बैक टू द वेदास. जैसे दयानंद सरस्वती ने कहा, इट हैज गिवन अस दैट अपॉर्चुनिटी टू गो बैक एंड स्टार्ट द वर्णा सिस्टम एज इट वॉज. तो मे बी यू नो, बट गिवन द प्रैक्टिकलिटी एंड गिवन द कॉम्प्लेक्सिटीज जो इतने दिनों में हुआ है, इट मे नॉट बी पॉसिबल दैट हम उन्हीं चार भागों में बंट जाएंगे. लेकिन एक वर्ण धर्म हम निकाल सकते हैं कि क्या हमारा कर्तव्य होना चाहिए फॉर द ट्रेडिंग एंड कॉमर्स क्लास. सो आई थॉट सम ऑफ माई थॉट्स आई हैव ऑर्गेनाइज्ड हियर विच हैव बैकिंग्स फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ही कहता है हमारा क्या धर्म है. फंडामेंटल ड्यूटीज. फंडामेंटल राइट्स आर एनफोर्सिबल, बट फंडामेंटल ड्यूटीज आर नॉट एनफोर्सिबल. वाई? बिकॉज जब कॉन्स्टिट्यूशन आया, इट केम इन द बैकड्रॉप ऑफ सीरियस इंफ्रिंजमेंट ऑफ ह्यूमन राइट्स बाय द ब्रिटिश. रॉयल अटैक ले लीजिए, बहुत सारे एक्ट्स ऐसे थे कि विदाउट एनी वारंट अरेस्ट हो सकता है, किसी की संपत्ति जब्त हो सकती है. सो द मेकर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को लगा कि हमें राइट्स को स्ट्रेंथन करना है, बिकॉज हम 100 साल तक बिना राइट्स के आए हैं. तो राइट्स को स्ट्रेंथन किया गया, और उन्हें लगा कि जो लोग स्वतंत्रता संग्राम में जान दे दिए, जिन्होंने अपनी संपत्ति दान दे दी, जो जेल में चले गए, उन्हें ड्यूटीज की क्या जरूरत है, वो तो अपने आप ड्यूटीज का पालन करेंगे. बट तो उन्होंने ड्यूटीज को एनफोर्सेबल नहीं किया कि सब अपना धर्म तो निभाएंगे. तो ड्यूटीज आर देयर ऑन पेपर, सो इट्स अप टू अस टू पिक कि क्या हमें फॉलो करना है. तो द रेलेवेंट जो फंडामेंटल ड्यूटीज में है, आई थॉट आई विल शेयर विथ यू. फंडामेंटल ड्यूटीज में वन ऑफ द ड्यूटीज, वैसे उसको इलस्ट्रेट किया गया है महात्मा गांधी के डांडी मार्च से. आई फाइंड इट वेरी वेरी रेलेवेंट देयर दो. ठीक है, तो वन ऑफ द ड्यूटीज इज टू प्रिजर्व द कल्चर एंड हेरिटेज.
अभी मैं निफ्ट में हूँ, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन टेक्नोलॉजी. आप बोल सकते हैं फैशन का हेरिटेज और कल्चर के साथ क्या लेना देना, मतलब एंशियंट कल्चर के साथ क्या लेना देना, ऐसा नहीं है. निफ्ट का जो करिकुलम है इसमें हमारे जो बच्चे हैं, छात्र हैं, एवरी ईयर 3,000 स्टूडेंट्स यहाँ से डिग्री लेकर बाहर निकलते हैं हर साल. हमारे करिकुलम में इनबिल्ट है कि हमारे बच्चे जो है अपने डिजाइन के रेलिवेंट हैंडीक्राफ्ट हैंडलूम क्लस्टर्स में जाके आर्टिजन्स के साथ बैठ के काम सीखते हैं. अगर लेदर डिजाइन के बच्चे हैं तो लेदर क्लस्टर में जाएंगे, टेक्सटाइल डिजाइन के बच्चे हैं तो शांतिपुरी हैंडलूम में जाएंगे या बेगमपुरी साड़ी देखने जाएंगे. अगर यू नो फैशन एंड एक्सेसरी डिजाइन के बच्चे हैं तो वो टेरेकोटा क्लस्टर में जाएंगे टू लर्न मोर अबाउट इट. एंड हम जो एट द एंड ऑफ द कोर्स हर बच्चा अपना एक कलेक्शन बनाता है, हम उसी कलेक्शन को अवार्ड देते हैं विच प्रमोट्स आवर कल्चर. उसको अवार्ड देते हैं, उसको मोटिवेट करते हैं. अब ये बच्चे आगे जाके जो हैं प्लेसमेंट मिलते हैं एंड इंडस्ट्री में चले जाते हैं. अब इंडस्ट्री के रिक्वायरमेंट्स में अगर हैंडलूम एंड हैंडीक्राफ्ट को बढ़ावा देने का नहीं है तो उनके कलेक्शंस उसी हिसाब से निकलते हैं. लेकिन निफ्ट में हमने पूरी कोशिश किया है, पूरा एम्फोसिस दिया है कि आप हमारे कल्चर और ट्रेडिशन को बनाकर रखिए. ऐसे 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 डिजाइनर्स आए हैं जिन्होंने सेल्फ एंटरप्राइज एंटरप्रेन्योर बनकर दे हैव अडॉप्टेड वीवर्स. So there are wonderful stories which I came across in NIFT. So yes, there is a part which we all can play in, you know, in preserving our culture and heritage, considering that trade played such an important role in spreading the message of Ramayana. Aaj jo hai Thailand ke epics mein, national epic mein Ramayana ki ginti hai. Indonesia mein bhi bachcha bachcha janta hai. Thailand ke raja jo the ek time pe unka naam tha Ram. Rama 1, Rama 2, Rama 3, Rama 4. These were the names of their kings. So, kahin na kahin, there was so much role which trade and commerce played. So, why not now? Why not now? That is the question. All we have fundamental duties to protect natural resources. India is a part of the Sustainable Development Goals. 2030 mein there are about 17 goals jo India ne kaha hai ki hum achieve karenge sustainable development ke liye. So industry has to play a very, very big important role in sustainable development. Ek, again, since mera domain knowledge abhi jo hai textile industry mein hai, ek cotton ka shirt banane ke liye kitna liter pani chala jata hai. कहीं ना कहीं आवर टेक्नोलॉजी इज नॉट सस्टेनेबल. सो मे बी द इंडस्ट्री हैज टू कम अप विद सम काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी. इंडस्ट्री हैज टू थिंक हाउ वी कैन मेक इट सस्टेनेबल फॉर द फ्यूचर जनरेशंस. ये रामायण में लिखा गया है, वाल्मीकि का है. इट डिस्क्राइब्स द स्टेटस ऑफ एनवायरमेंट ड्यूरिंग रामराज. नित्य पुष्पा नित्य फलास्तरवस्कंद विस्तृता. ऐसे प्लांट्स पेड़ पौधे थे जो हमेशा एवरग्रीन थे, पुष्प थे, वहां पे फल थे. काले वर्षी, हर समय पर समय समय पर वर्षा होता था, ऐसा नहीं कि सूखा है बाढ़ है. काले वर्षी च पर्जन्य सुख स्पर्शश्च मारुतः. रामायण के दौरान ऐसा हमने पर्यावरण के साथ इतने आदर के साथ हम पेश आते थे तब जाके वो रामराज्य बना. आज हमें वी हैव टू थिंक ऑन दोज लाइन्स. आई थिंक दिस इज वन ऑफ आवर मेजर धर्मस. रेस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन, ये भी SDG 12 है. सो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में नंबर 12 है. इंडिया इज कमिटेड टू दिस गोल ऑल्सो. देखिए मेरे बचपन में ना, मेरी एक बड़ी बहन है तो आई यूज टू वेट कि कब उनके कपड़े छोटे होंगे. कपड़े तो खैर छोटे नहीं होते हैं, कपड़े वैसे ही रहते हैं, लेकिन हम बोलने की बोलचाल में हम बोलते हैं कि कब कपड़े छोटे होंगे ताकि मुझे मिल जाए. उनकी किताबें मुझे मिलती थी एंड मुझे बहुत खुशी होती थी. टू आई वॉज वेटिंग कि कब दीदी बड़ी हो जाएंगी और ये कपड़े उनको नहीं पसंद, मतलब वो छोड़ेंगी ताकि मैं ले लूं. आज के डेट में एंड वी नो कपड़े तभी खरीदे जाएंगे कब, एक होगा आपका जन्मदिन एक है, दशहरा एक है, पोंगल एक है, दिवाली. साल में चार बार ही आपको नए कपड़े मिलेंगे. लेकिन आज देखिए मैं खुद भी इसके गिल्टी हूं कि अमेजन में कुछ दिख गया तो हम खरीद लेते हैं. आज भी जैसे एक ये जहां से मैं आ रही हूँ इंडक्शन कोर्स में, वहां पर भी स्टॉल लगे हुए थे तो मैंने वहां से भी ले लिया, हालांकि मुझे उसकी जरूरत नहीं है. तो मैं ये 4 times a year, तो एक अननेसेसरी कंज्यूमरिज्म में हम आ गए हैं. एक टाइम पे बोला जाता था कि अंग्रेज जो है, ईस्ट इंडिया कंपनी केम विद इंटेंशन टू डंप फॉरिन गुड्स ब्रिटिश मैनचेस्टर क्लॉथ इन टू इंडिया, बट टूडे वी डोंट नीड चाइना और इंग्लैंड टू डंप, हम खुद ही डंप कर रहे हैं. We are only producing, we are only trying to thrust. ये excess production हो रहा है, it is affecting our environment, है ना? And हमारी में भी again, in NIFT, we promote sustainability. एक कपड़ा काटता है दर्जी, तो पहले पहले के दर्जी कैसे होते थे, टेलर्स, हमसे कपड़ा लेते थे, काटते थे, जो छोटे कपड़े बच जाते थे उससे कुछ और स्कर्ट टॉप कुछ बनता था जो गरीब बच्चों के लिए वो कम दाम में बेच देते थे.
लेकिन आज जो फैशन डिजाइनर्स हैं वो कपड़ा काट के फेंक देते हैं. वेयर डज ऑल दिस गो? इट बिकम्स वन बिग डंपिंग ग्राउंड फॉर वेस्ट विच के नॉट बी रिसाइकल्ड. तो कहीं ना कहीं सस्टेनेबिलिटी में भी वी हैव टू अप्लाई आवर माइंड्स इफ वी हैव टू. इफ इट्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगर कमिटेड है तो इट इज आवर धर्म, इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सपोर्ट सो दैट वी रीच दोज गोल्स. डिसेंट वर्क एंड इकोनॉमिक ग्रोथ. देखिए आई कैन वेरी ऑनेस्टली से आई एम द ओनली सिविल सर्वेंट. अगर मेरे आप मेरे जो फैमिली ऑफ बर्थ देखा जाए तो वहां कोई सिविल सर्वेंट नहीं है. मेरे हस्बैंड हैं लेकिन वो बाद में. आई एम द ओनली सिविल सर्वेंट हु इज इन गवर्नमेंट सर्विस. मेरे सारे कजन्स मेरे इंक्लूडिंग माई सिस्टर एवरीबडी इज इन प्राइवेट सेक्टर. सबकी तनख्वाह मेरे से कहीं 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 ज्यादा है. सो स्टार्टिंग सैलरी से लेके सब कुछ ज्यादा है लेकिन मैं गवर्नमेंट सर्विस में हूँ. I still feel government is the best employer. Many feel. आज भी देखिए आप पूछिए government service के लिए यूपीएससी के लिए कितने लोग लिखते हैं. लाखों लोग भर देते हैं. Not because of course for various other reasons also. Government is considered as the best employer because it gives a lot of benefits to the employees. तो कहीं ना कहीं you give better salaries but government is still outsmarting you as it gets the name of being a better employer. कितना देना चाहिए और कितना प्लाउ बैक प्रॉफिट करना चाहिए. वेयर डू वी गेट व्हाट व्हाट शुड बी द बॉटम लाइन. आई हैव टेकन अ वर्स फ्रॉम उपनिषद. सेज ईशावस्यम इदम सर्वम यत्किंच जगत्याम जगत. मतलब ईश्वर ने सबके लिए कुछ ना कुछ एक कोटा रखा है. सबके लिए कुछ ना कुछ रखा हुआ है पूरे जगत में. तेन त्यक्ते न भुंजिता मा घृत कस्य स्विद्धनम. सबको वही शोभा देता है कि जो आपका कोटा है उतना ही लीजिए, उससे ज्यादा मत लीजिए. तो क्या आपका कोटा ही आपको तय करना है. हाउ मच यू वॉन्ट टू गिव बैक टू योर एम्प्लॉयज एंड हाउ यू वॉन्ट टू ट्रीट देम इज अ कॉल विच यू कैन टेक. एथिकल बिजनेस प्रैक्टिसेस. देखिए एक जब हम एथिक्स का क्लास निफ्ट के बच्चों के साथ करते हैं या स्कूल के बच्चों के साथ करते हैं तो हम उनसे पूछते हैं कि कोई क्यों अनएथिकल हो जाता है. सबको सिखाया जाता है घर में, सब लोग वही सीख लेके आगे बढ़े हैं. सदा सत्यम वद, झूठ नहीं बोलना चाहिए, चोरी नहीं करना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो कहीं ना कहीं ये अनएथिकल प्रैक्टिसेस कोई क्यों करता है. तो सारे बच्चे जो है इनवेरिएबली जो सबसे टॉप आंसर निकल के आता है कि इट्स अ शॉर्टकट टू सक्सेस. तो इसके बारे में आई विल जस्ट शेयर वन स्मॉल स्टोरी जो आपको बहुत अच्छे से पता है कि अगर इट्स अ शॉर्टकट टू सक्सेस है, अगर सारे ही लोग इसी शॉर्टकट को ले लेंगे तो व्हाट विल बी द अल्टीमेट गोल पोस्ट. इट विल बी कीप ऑन चेंजिंग ओनली. सभी अगर उसी रास्ते पे चले गए तो स्मॉल स्टोरी इज एक गांव की गरीब बेटी है जिसकी शादी है. तो गांव के सारे सरपंच ये तय करते हैं कि सबकी तरफ से एक एक ग्लास दूध एक गढ़ा रखा गया है उसमें दिया जाएगा. जो बाराती आएंगे उनका स्वागत जो है वो गरीब माँ बाप उस दूध से उनका स्वागत कर सकेंगे. तो सबसे पहले सरपंच सोचता है सब तो दूध एक एक गिलास दे देंगे, मैं चलो एक गिलास पानी दे देता हूँ. किसको पता चलने वाला है इतना बड़ा लीटर दूध, इतने लीटर इतना पूरा गढ़ा दूध होने वाला है तो एक गिलास पानी से क्या फर्क पड़ता है. तो सरपंच ने एक गिलास पानी दे दिया. अगले दिन सुबह जब वो गढ़ा खुला गया सिर्फ पानी ही था. सभी ने वही सोचा सिर्फ एवरीबडी थिंक्स ऑफ एन अनएथिकल प्रैक्टिस. आपको सिर्फ पानी मिलेगा और दूध नहीं मिलेगा. इट्स वेरी सिंपल. सो इट अनएथिकल प्रैक्टिस कैन रेंज एज सिंपल फ्रॉम एक दूध के पैकेट से 10 मिलीलीटर ले लिया सिरिंज डाल के टू किकबैक्स इन गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स. इट कुड बी एनीथिंग बट अनएथिकल इज अनएथिकल छोटा या बड़ा. तो ये भी सोचने की बात है कि शॉर्टकट में जाना चाहिए या नहीं. रामायण में एक बहुत सुंदर संवाद है सुंदर कांड में वाल्मीकि रामायण में. अब इट्स नॉट पॉसिबल टू ब्रिंग द एंटायर संवाद ऑन स्क्रीन सो आई विल जस्ट शेयर दी जो मेजर पॉइंट्स उसमें हैं. हनुमान जब सीता से मिलते हैं एंड एक ट्रस्ट बना लेते हैं तो वो सीता को कहते हैं कि जैसे अग्नि हविष को ऊपर पहुंचा देता है इतने बिना किसी एफर्ट के, आप मुझे मेरे पीठ पर बैठ जाइए, मैं आपको राम तक वैसे ही पहुंचा दूंगा. तो इतना बड़ा संवाद है तो उसमें सीता पहले बहाना बनाती हैं. वो नहीं चाहती, वो हनुमान को दुखी नहीं करना चाहती, उनको चोट नहीं पहुंचाना चाहती, हर्ट नहीं करना चाहती. वो कहती हैं तुम तो इतने छोटे हो, तुम मुझे कहाँ से मेरा भार कैसे उठाओगे. फिर हनुमान अपना बड़ा रूप दिखाते हैं. फिर सीता कहती है कि नहीं तुम तो पर पुरुष हो, मैं तुमको कैसे छू सकती हूँ. फिर हनुमान कहते हैं कि आप मेरी माता है, माता तो पुत्र को छूकर आशीर्वाद दे सकती. तो इट गोज ऑन एंड ऑन एंड ऑन. अल्टीमेटली सीता हार मान के कहती है कि भाई ये धर्म नहीं है, ये शॉर्टकट है. शी डजंट यूज द वर्ड शॉर्टकट ऑफ कोर्स बट वो कहती है कि ये शॉर्टकट है, ये धर्म नहीं है. जब हम शॉर्टकट्स यूज करते हैं तो बहुत सारे रिस्क होते हैं.
भले ही हमारे सक्सेस आपको लगे कि क्षण भर में मिल गया, लेकिन अल्टीमेटली जो बिगर इम्प्लीकेशन है कि सिर्फ पानी मिलने वाला है एट द एंड ऑफ द डे, अगर सारे ही लोग शॉर्टकट अपना लेंगे तो. लेकिन जो लॉन्ग रास्ता है, जो कठिन रास्ता है, वो क्यों अपनाना चाहिए? अगर हम धर्म की रक्षा करेंगे तो धर्म हमारी रक्षा करेगा. धर्मो रक्षति रक्षिता, दैट इज समवेयर इट काइंड ऑफ सम्स अप दिस वर्ण धर्म ऑफ फॉलोइंग एथिकल प्रैक्टिसेस इन बिजनेस. फाइनली ये तुलसीदास कहते हैं कि राम राज्य में प्रजा कैसी थी, सब उदार सब परोपकारी. आई बिलीव कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ऑल्सो पार्ट ऑफ प्राइवेट सेक्टर. आप जितना देना चाहें सोसाइटी को, सोसाइटी विल टेक इट. इट्स अ वेरी, मतलब क्या कहें, इट्स वन ऑफ द बिगेस्ट धर्म. हमने शुरू किया था कि हमारे स्क्रिप्चर्स में प्रॉस्पेरिटी को एक अच्छा स्थान दिया गया है, लेकिन हमारे स्क्रिप्चर्स में प्रॉस्पेरिटी को एक अच्छा स्थान तो दिया ही है, लेकिन उसके अलावा और भी ऐसी चीजें बताई गई हैं. लक्ष्मी को हम कहते हैं गॉडेस ऑफ वेल्थ, लेकिन अगर आप लक्ष्मी अष्टकम पढ़ेंगे तो उनके लिए आता है सर्व पाप विनाशनम. शी इज अ गॉडेस हु डिस्ट्रॉयज ऑल पाप. उसके बाद अगर हम, तो ऐसा नहीं है कि लक्ष्मी का सिर्फ एक ही रोल है फाइनेंस, धन और धान्य. अष्ट लक्ष्मी देखेंगे तो धन लक्ष्मी तो एक है, बाकी और सात लक्ष्मी है, गज लक्ष्मी है, संतान लक्ष्मी है, विजय लक्ष्मी है, धैर्य लक्ष्मी, इतने इतने रूप हैं लक्ष्मी के. तो प्रॉस्पेरिटी या धन जो है, सक्सेस जो है, वो सिर्फ एक अंश मात्र है लक्ष्मी का. आवर स्क्रिप्चर्स लुक एट अ मच बिगर पिक्चर. अगर गणपति का द्वादश नाम स्तोत्र आप पढ़ेंगे तो उसमें कहते हैं, फलश्रुति में आता है, धनार्थी लभते धनम. बट वो सिर्फ उतना नहीं है, और भी तीन चीजें बताई गई, मतलब सिर्फ 25% इज गिवन टू धन, बाकी जो 75% क्या है, विद्यार्थी लभते विद्याम, पुत्रार्थी लभते पुत्राम, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली मोक्षार्थी लभते गतिम. मतलब 75% जो है, इट इज गिवन टू इंपॉर्टेंस टू अदर pursuits विच आर अदर देन वेल्थ. तो आवर स्क्रिप्चर्स हैव ऑलवेज प्लेस्ड मोर इंपॉर्टेंस ऑन अदर pursuits. और मैं एक एग्जाम्पल देना चाहूंगी जो भगवद गीता में सबको पता है कि हमारे शास्त्र कहते हैं आप बस कर्तव्य कीजिए, डोंट एक्सपेक्ट एनी फल, फल आप भगवान पर छोड़ दीजिए, डोंट इवन एक्सपेक्ट रिकग्निशन. इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या है, हमें नहीं पता हमारे वेदों की रचना किसने की है, किसने अपना नाम लिख कर भी नहीं गए. Nobody expected recognition for creating the Vedas. वो कैसे हम तक पहुंचा है श्रुति साहित्य में, वो बस अपना कर्म करके गए. That is the biggest जो है, अगर मैं ये दे सकूं, अल्टीमेटली जो है कुबेर को हम कहते हैं कि धन धान्य अधिपति, लेकिन कुबेर का और एक बड़ा रोल है जो उन्होंने शिवजी से मांग कर लिया है, वो है कि वो अष्ट दिक्पाल में एक दिशा के वो रखवाले हैं, शायद उत्तर दिशा के रखवाले हैं. तो इट इज नॉट जस्ट धन और धान्य जो हमारी संस्कृति या हमारे जो स्क्रिप्चर्स में कहा है. So I think I will conclude my talk with the words from Adi Shankaracharya. तो किस चीज पे हमें ज्यादा फोकस हमारी सभ्यता में किया गया है, नमे द्वेष रागौ नमे लोभ मोहौ मदो नैव मे नैव मात्सर्य भाव. जिसमें कोई द्वेष नहीं है, हेट्रेड नहीं है, कोई एंगर नहीं है, लोभ नहीं है, मोह नहीं है, मद अहंकार नहीं है, और कोई जलसी नहीं है, मात्सर्य भावम, वो होती उतना शुद्ध होता है आत्मा. और ऐसी आत्मा क्या होती है, शिवो अहम शिवो अहम, वो ऐसी आत्मा परमेश्वरी होती है. सो थैंक्स अ लॉट.